तो भाई आज हमारे सामने खड़े हैं रॉयल एनफील्ड के दो घोड़े, स्टैंडर्ड 350 और कॉन्टिनेंटल GT 650। तो भाई आज हम लोग देखेंगे कौन सी ज़्यादा लाउड है। इसमें आपने पुरानी वीडियो में देखा होगा, हम लोग ने L शेप का फ्री फ्लो बैंड पाइप डलवाया है। ये सलेंसर इसको बोलते ये लोग, बड़ा पंजाब है, मुझे नहीं पता, जो भी हो। और भाई के में ये सब एग्जॉस्ट चेंज है इसका। तो भाई पहले इसकी आवाज़ सुनते हैं। तो भाई अब GT की बारी, इसको सुनो।